आलू खाया। अब मैं ज़ैद के हाथ से आलू लेने लगी और ज़ैद को दिखा के जलाने लगी कि ज़ैद आपका आलू मेरे पास है। देन मैंने मैश किया और फिर ज़ैद को दिया और फिर हटा दिया। फिर मैंने ज़ैद को दिखाया, फिर दिया, फिर हटा दिया। ज़ैद को बहुत गुस्सा आने लगा गाइस। ज़ैद का दिल करा कि वो अपनी मम्मा का मुंह तोड़ दे, पर ज़ैद ने मेरा हाथ पकड़ा और आलू को खा लिया। जैसे कि पाकिस्तानी ढीठ बच्चे होते हैं, बिल्कुल ऐसे ही निफत्तों की तरह उसने खा लिया। अब मैं दूंगी उसको पानी। तो गाइस आप लोग देखिएगा कि ज़ैद मेरे हाथ से पानी ले, मैं दूंगी ज़ैद को पानी। तो आप लोग देख सकते हैं ज़ैद कैसे पानी पिएगा, जैसे ज़ैद ने सदियों से कभी पानी ना पिया हो। और ज़ैद को पानी